चोपड़ा जी हैप्पी न्यू ईयर। चोपड़ा जी, कोई आपको हैप्पी न्यू ईयर विश करने के लिए फ़ोन कर रहा है, कृपा करके अपना फ़ोन उठा लीजिए। चोपड़ा जी प्लीज़ पिक अप द कॉल। चोपड़ा जी अपना फ़ोन उठा लीजिए, कोई दिल से चाहने वाला आपको फ़ोन कर रहा है, प्लीज़ पिक अप द कॉल। चोपड़ा जी, चोपड़ा जी, और हम भी आपको हैप्पी न्यू ईयर कह रहे हैं। हैप्पी न्यू ईयर चोपड़ा जी।